हैं आप कि सुस्ती का मुजाहरा किया जा रहा है पाकिस्तान की जानिब से। पहले ही फील्डिंग अच्छी नहीं की गई, लेकिन कप्तान को कोई परवाह नहीं है। पाक भारत सनसनीखेज टाकरे में पाक कप्तान सरफराज की जमाइयां, सनसनीखेज टाकरे में शायकीन की धड़कनें बेतरतीब है, लेकिन कप्तान सरफराज बोर होने लगे हैं। कप्तान विकेट के पीछे बॉलर्स का लहू गर्म करने के बजाय खुद जमाइयों में मसरूफ हैं। अपडेट करते चले आपको अहम खबर के हवाले से। आप ये लाइव मनाज़िर देखें 7 न्यूज़ की स्क्रीन पर ओल्ड ट्रैफर्ड ग्राउंड के, जहां पाक भारत सनसनीखेज टाकरे में कप्तान सरफराज की जमाइयां, सनसनीखेज टाकरा जारी है। शायकीन की धड़कनें बेतरतीब हैं, लेकिन कप्तान सरफराज बोर होने लगे हैं। कप्तान विकेट के पीछे बॉलर्स का लहू गर्म करने के बजाय खुद जमाइयां ले रहे हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, आपको अहम खबर दे रहे हैं खेल के मैदान से। ओल्ड ट्रैफर्ड ग्राउंड के आप ये मनाजिर देख रहे हैं, जहां पाकिस्तानी कप्तान सरफराज अहमद इस वक्त जमाइयां लेने में मसरूफ हैं। पाक भारत सनसनीखेज टाकरे में कप्तान सरफराज की जमाइयां